हम सवाल भी उठाते रहे हैं हम साहब उनको भी बुलाते रहे सत्ताईस दफ़ा हमने उनको इनवाइट किया अट्ठाईसवीं दफा कल इनवाइट किया मगर उन्होंने जवाब नहीं दिया अच्छा सबसे पहले तो जो आपने कहा कि जी आपने मुझे सत्ताईस मरतबा बुलाया जब भी आप कोई हकायक गलत बताएं तो मेरे पास क्योंकि एक ही चैनल और एक ही शो नहीं है कि मैं बार बार आके हर चैनल में और हर शो में बैठ के आपके हक दुरुस्त करूँ आपके हक दुरुस्त कर लूँ की आपको मनाना पड़ा है मैंने सुबह मीर इब्राहिम जो जियो के ओनर है उनको खुद फोन किया और मैंने उन्हें खुद कहा कि मैं शाहजेब ज़ादा के शो में जाकर उसके हक़क़ दुरुस्त करना चाहता हूँ नेप्रा की जून जुलाई अगस्त की रिपोर्ट कह रही है फर्नेस ऑयल से बिजली पैदा करने में सौ फीसद का इजाफा हो गया तो ये क्या हकाई गलत है तो आप किसी से पूछ लेते नेपरा जिस मेरिट ऑर्डर की डिविएशन की बात कर रहा है क्या उसका आर से ताल्लुक भी है जो हम लोड बैलेंसिंग के लिए आउट ऑफ मेरिट ऑर्डर चलाते हैं वो भी लेस देन वन परसेंट वो ग्रिड कोड भी अलाउ करता है लेकिन इसका आर एल एन जी ऐसी कोई ताल्लुक नहीं हुत एल एजी से सस्ती बिजली पैदा करने के बजाय फर्नेस ऑयल से महंगी बिजली पैदा कर रही है जो एल एजी खरीद रही है वो भी देर करने की वजह से महंगी खरीद रही है मैं आपको सेटिस्फाई करता हूँ डेटा के मुताबिक जो फर्नेस ऑयल ट्रांस इस साल चले हैं वो मेरिट ऑर्डर के मुताबिक चले हैं तो अब सवाल ये पैदा होता है कि फिर एलएनजी भर वक्त ली गई थी एलएनजी भी भर वक्त ली गई थी अक्टूबर एंड तक पिछले साल 92 कार्गोस थे इस साल 112 कार्गोस जो है वो ऑलरेडी परचेस कर लिए गए हैं इस साल एलएनजी से जो बिजली बनी है वो पिछले साल की نسبت 11% ज्यादा है तो पहले तो आप ये बात समझ लें महंगी एलर्जी की वजह से साارفिन तो पर 9 अरब 60 करोड़ रुपए का इजाफी बोझ पड़ा नेपरा ने का नेपरा के आगे ये कंटेंशन जब रखा गया कि 40 अरब की जो फ्यूल की कंजम्पशन हुई अगस्त में एलएनजी के

एग्जैक्टली exactly बराबर है नेपरा की जो स्टेट ऑफ द इंडस्ट्री रिपोर्ट है वो ये कह रही है छियास सैंतालीस अड़तालीस